मैं इतनी देर से ये सोच रहा हूँ कि उस साइड से बुलेट बुलेट आ रही है, बहुत देर से साउंड आ रहा था। मैं यहाँ पे लेटा मोबाइल चला रहा हूँ और नीचे देखो ये भाई साहब अपनी नाक से ही बुलेट का साउंड निकाल रहे हैं पूरा पूरा। शाबाश, निकाले रहो। जैसे ही मैं थोड़ा सा बोल दिया ना, वहाँ से उठा और यहाँ आके लेट गया। सोने के मामले में कोई कंप्रोमाइज नहीं करता बिल्कुल भी जोगी। अब देखो वहाँ पे बुलेट का साउंड निकाला, अब यहाँ पे निकालेगा। क्यों? तुम खुद तो सोते हो, दूसरों को क्यों नहीं सोने देते हो, हैं? इसकी मैं एक बहुत फनी बात बताता हूँ आपको। इसमें ये क्या करता है, ये जैसी मॉर्निंग होती है ना, ये मम्मी पापा को उठा देता है और उसके बाद अपना क्या करेगा, अपना जाके सो जाएगा। और सोने के बाद क्या करेगा, जैसा अभी वो बुलेट का साउंड आपने सुना था ना, ठीक वैसा ही साउंड निकालेगा। अब सबको दिखाऊंगा ये तेरी वीडियो। अरे बुलेट मैन, बुलेट मैन।